पूनम हम आज क्या बना रहे हैं? खांसी जुकाम के लिए असरदार काढ़ा। तो हम क्या क्या तैयारी की है आपने? मैंने 1 गिलास पानी ले लिया, 2 चम्मच चीनी, ठीक है, 1 चम्मच चाय पत्ती, ठीक है, 2 इलायची, ठीक है, हरी वाली इलायची है, ठीक है, और 2 मतलब थोड़ी सी अदरक है, ठीक है, और 20-25 दाने काली मिर्च काली मिर्च है। ठीक है, ठीक है। उसके बाद सबसे पहले हम क्या करेंगे? पहले हम पानी डालेंगे, ठीक है, उसके बाद गैस ऑन करेंगे, उस पर चढ़ा देंगे। ठीक है। इसको उबालना है हमने, है ना? हाँ जी, पहले उसको उबालना है। इसको हम थोड़ा सा पहले कूट लेंगे। अच्छा, काली मिर्च को कूटना है, और अदरक को भी कूटना है, और इलायची के 2 टुकड़े कर लेंगे, है ना? और इलायची को 2 टुकड़े में करना है, ऐसे करके ऐसे अच्छा, इसको अच्छा। रखना। ये हमारा पानी उबल गया है। ठीक है, अब इसमें हम हमारी पिसी हुई काली मिर्च और अदरक डाल देंगे। और इलायची भी डाल दी है ना? हाँ जी। ठीक है। अभी चाय पत्ती को अलग रखेंगे। उसके बाद चीनी। अच्छा, चीनी भी, जो 2 चम्मच हमने चीनी निकाली थी वो डाल रहे हैं। अब इसको 2-3 मिनट तक उबालना है ना? ठीक है, 2-3 मिनट तक उबालेंगे इसको अब ढक देंगे। ढक के 2-3 मिनट तक स्लो आंच में उबालेंगे इसको ढक के, ठीक है ना? ये हमारे 3 मिनट पूरे हो गए। ठीक है, अब क्या करेंगे? उसके बाद थोड़ा तेज करेंगे। तेज करेंगे। उसके बाद बंद कर देंगे। चाय पत्ती हमने लास्ट में डालना है, जब गैस बंद करने के बाद। जो 1 चम्मच हमने चाय पत्ती ली थी वो लास्ट में गैस बंद करने के बाद लेंगे। उसके बाद फिर ढक देंगे। 5 मिनट तक ढकना है हमने। और फिर उसके बाद आपने फ्रेश पीना है इसको, गरम गरम, और आपको फिर तुरंत आराम मिलेगा। इसे आप दिन में 2 या 3 बार ले सकते हैं, और 2 दिन तक अगर आप लेंगे तो आपको काफ़ी अच्छा आराम मिलेगा खांसी जुकाम में। जी, ये हमारी पहली वीडियो है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। 5 मिनट हो गए हैं, अब इसे हम सर्व करेंगे। इसे फ्रेश ही पीना है आपको। पीने के बाद आपको अच्छा रिजल्ट ज़रूर मिलेगा। हो गया रेडी, हम चलते हैं पीने। ओके, बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।